पुणे स्टेशन के बाहर ये फूड ट्रक लगता है जंबो किंग का, जहाँ पर आप काफ़ी सारी चीज़ें ऑर्डर कर सकते हैं। ये बिल्कुल पुणे स्टेशन के अपोजिट में है। यहाँ पर काफ़ी सारे ऑफर्स रहते हैं, वीकडे के हिसाब से भी ऑफर रहते हैं, वीकेंड के हिसाब से भी ऑफर रहते हैं। तो अभी जैसे हमने 80 रुपीज़ में चीज़ के साथ वो बर्गर लिया है, ये रहा पार्सल, ट्रेन में बैठ के खाने वाले। बहुत ही डिलीशियस है। अगर स्टेशन पे ऐसा खाना खाने मिल रहा है, उससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता।